अस्सलाम वालेकुम। मैं डॉक्टर मुजीबुल हसन और आप लोगों को खुश आमदीद कहता हूँ अपने इस यूट्यूब के चैनल पर। आज इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे आईवी पेन कफ होम्योपैथिक सिरप के रिलेटेड। ये होम्योपैथिक मेडिसिन डॉक्टर मसूद होम्यो फार्मा की जानिब से बनाई जाती है और ये स्पेशली ड्राई कफ और म्यूकस कफ के हवाले से काफ़ी ज़्यादा यूज़फुल है। इसके अलावा इस होम्योपैथिक सिरप को आप फ्लू की कंडीशन, रेनाइटिस की कंडीशन, सिनोसाइटिस की कंडीशन या ब्रोंकाइटिस की कंडीशन के हवाले से भी इस्तेमाल कर सकते हैं। इस वीडियो में हम इस होम्योपैथिक मेडिसिन के रिलेटेड डिटेल से डिस्कस करेंगे, लेकिन पहले आपसे गुजारिश है कि अगर आप इस चैनल के ऊपर फर्स्ट टाइम आए हैं तो चैनल को लाजमी सब्सक्राइब कीजिएगा और साथ बेल आइकन की घंटी को लाजमी प्रेस कर लीजिएगा ताकि इसी तरह की इंफॉर्मेटिव वीडियोस होम्योपैथिक मेडिसिन के रिलेटेड आपको मिलती रहें। अपने ट्रीटमेंट के हवाले से अगर आप मेरे साथ रब्ता करना चाहते हैं तो फ़ीस पे करने के बाद आप व्हाट्सएप के ऊपर इस दिए गए नंबर पर मेरे साथ रब्ता कर सकते हैं। अगर आप फिज़िकली चेकअप के लिए हमारे क्लिनिक पर आना चाहते हैं तो यहाँ पर नीचे हमारे क्लिनिक एड्रेस आपको शो हो रहा होगा। आईवी पेन कफ सिरप जो कि डॉक्टर मसूद होम्यो फार्मा की जानिब से बनाया जाता है, ये ड्राई कफ और म्यूकस कफ के हवाले से काफ़ी ज़्यादा यूज़फुल होम्योपैथिक मेडिसिन है। सर्दियों के मौसम में खांसी की कैफियत, नज़ला ज़ुकाम, ये जो बीमारियां हैं ये काफ़ी ज़्यादा आम तौर पर कॉमन पाई जा रही होती हैं। छोटे बच्चों के अंदर भी ये प्रॉब्लम्स देखने मिलती हैं, बड़ी उम्र के अफराद में भी देखने मिलती हैं और इसके अलावा नौजवान अफराद के अंदर भी काफ़ी ज़्यादा ये प्रॉब्लम्स देखने में रही होती हैं। अब ड्राई कफ हो या म्यूकस वाली कफ हो, इसकी काफ़ी ज़्यादा काजेज़ आ जाती हैं। जो कॉमन काजेज़ देखने में रही होती हैं कि जब भी हम सर्दियों के मौसम में खुली आबो हवा के अंदर जाते हैं तो हम अपने फेस को सही तरह से ढांपते नहीं हैं, जिस वजह से जो वो ठंडी आबो हवा होती है वो हमारे नाक में दाखिल हो रही होती है और जब हम सांस ले रहे होते हैं तो आहिस्ता आहिस्ता हमें पहले छींकें वगैरह स्टार्ट होती हैं, जिसमें सिनोसाइटिस की कंडीशन होने के चांसेस काफ़ी ज़्यादा बढ़ जाते हैं। इसके बाद आहिस्ता आहिस्ता रिनाइटिस की प्रॉब्लम स्टार्ट हो जाती है और वही रिनाइटिस की प्रॉब्लम फिर स्लोली स्लोली ब्रोंकाइटिस में चेंज हो जाती है। कुछ पेशेंट्स को म्यूकस वाली कफ स्टार्ट हो जाती है कि मतलब उनकी जो खांसी होती है उसमें बलगम वगैरह आने लग पड़ती है और कुछ अफराद को ऐसी कंडीशन में खुश्क खांसी जो होती है वो स्टार्ट हो जाती है। अब जब इस तरह की खांसी वगैरह स्टार्ट होती है, चाहे वो खुश्क हो या बलगम वाली हो, तो मुख्तलिफ़ किस्म के टोटके वगैरह घर में अप्लाई किए जा रहे होते हैं। कभी कभार उनसे फ़ायदा हो जाता है, लेकिन कभी कभार उन टोटकों से भी फ़ायदा नहीं होता और साथ आहिस्ता आहिस्ता बुखार वगैरह स्टार्ट होने लग पड़ते हैं। अब जब भी आपको सर्दियों के मौसम में काफ़ी ज़्यादा खांसी की प्रॉब्लम स्टार्ट हो, चाहे वो खुश्क खांसी हो, बलगम वाली खांसी हो, इन दोनों तरह की खांसी के हवाले से आप डॉक्टर मसूद होम्यो फार्मा का जो ये आईवी पेन कफ सिरप है, इसे लाजमन इस्तेमाल करें। अगर जो बड़ी उम्र के अफराद हैं उनको शुगर की प्रॉब्लम साथ हो तो वो भी इस सिरप को इस्तेमाल कर सकते हैं, क्योंकि ये शुगर फ्री है। डायबिटिक पेशेंट्स के लिए ये काफ़ी ज़्यादा सूटेबल होम्योपैथिक सिरप रहता है। इसके अलावा भी आपको डॉक्टर मसूद होम्यो फार्मा की काफ़ी ज़्यादा मेडिसिन मिल जाएंगी ड्राई कफ या म्यूकस कफ के हवाले से, लेकिन स्पेशली ये जो सिरप है इसका रिज़ल्ट काफ़ी ज़्यादा क्विक देखने में मिल रहा होता है। जिन अफराद को सर्दियों के मौसम में खुश्क खांसी के साथ काफ़ी ज़्यादा सांस की तकलीफ़ का सामना करना पड़ रहा होता है कि मतलब उनको सांस लेने में काफ़ी ज़्यादा दिक्कत फील हो रही होती है या सम टाइम उन्हें अपनी चेस्ट काफ़ी ज़्यादा भारी फील होने लग पड़ती है, जैसे कि आहिस्ता आहिस्ता अस्थमा का अटैक होने लग पड़ा हो, सांस घुटने लग पड़ा हो, इन तमाम तर कंडीशंस के हवाले से भी ये जो होम्योपैथिक सिरप है ये काफ़ी ज़्यादा बेस्ट रिज़ल्ट प्रोवाइड कर रहा होता है। अब इस सिरप को इस्तेमाल करने का तरीक़ेकार ये होगा कि जब आपको म्यूकस वाली कफ या ड्राई कफ स्टार्ट हुई हुई हो तो आपने इसकी 2 चम्मच सुबह नाश्ते के बाद, इसी तरह से 2 चम्मच दिन को खाने के बाद और 2 चम्मच रात के खाने के बाद इस्तेमाल करनी होगी। छोटे बच्चों के अंदर अगर कफ की प्रॉब्लम पाई जा रही हो, चाहे म्यूकस कफ हो या ड्राई कफ हो, तो वहाँ पर आपने इस होम्योपैथिक सिरप का जस्ट 1 चम्मच ही अप्लाई कराना होगा 3 टाइम सुबह, दोपहर, शाम खाने के बाद। कोशिश करें कि जब आपको ड्राई कफ की प्रॉब्लम या म्यूकस कफ की प्रॉब्लम स्टार्ट हुई हुई हो, ये इवन फ्लू की कंडीशन ही स्टार्ट हुई हुई हो, तो आप उस ड्यूरेशन में पीने के लिए नीम गर्म पानी का इस्तेमाल ज़्यादा से ज़्यादा करें। इसके अलावा जो बाहर की चीज़ें होती हैं उनसे परहेज़ करें और दही वगैरह अगर आप इस्तेमाल करते हैं तो उससे लाजमन परहेज़ करें, क्योंकि जब आप दही इस्तेमाल कर रहे होते हैं तो ऐसी कंडीशंस के अंदर जब इम्यून सिस्टम काफ़ी ज़्यादा वीक हुआ हुआ होता है कफ की वजह से,
तो जो हमारे टेंसल्स की ग्लैंड होते हैं ये उस तरह से अपना वर्क परफॉर्म नहीं कर पा रहे होते। तो जब आप दही काफ़ी ज़्यादा इस्तेमाल कर रहे होते हैं तो फिर आहिस्ता आहिस्ता आपको इस प्रॉब्लम के साथ, खांसी वाली कंडीशन के साथ आहिस्ता आहिस्ता गले में दर्द की कैफियत भी या गला भारी भी महसूस होने लग पड़ता है। तो दही वगैरह से या करारे चावल इनसे आपने लाजमन परहेज़ करना होगा जब आपको खांसी की प्रॉब्लम स्टार्ट हुई हुई हो। उम्मीद है आज की वीडियो आप लोगों को काफ़ी ज़्यादा पसंद आई होगी। कोई भी क्वेश्चन हुआ आपका इस होम्योपैथिक मेडिसिन के हवाले से या किसी भी होम्योपैथिक मेडिसिन के रिलेटेड तो आप कमेंट्स के अंदर पूछ सकते हैं। इसके अलावा अगर आप अपने ट्रीटमेंट के हवाले से मेरे साथ रब्ता करना चाहते हैं तो फ़ीस पे करने के बाद आप व्हाट्सएप के ऊपर इस दिए गए नंबर पर मेरे साथ रब्ता कर सकते हैं। फिज़िकली चेकअप के हवाले से अगर आप आना चाहते हैं तो हमारे क्लिनिक का एड्रेस यहाँ पर नीचे आपको शो हो रहा होगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए फ़ी अमानिल्लाह।